स्वयं पर विजय से बड़ी कोई जीत नहीं होती। नहीं कोई स्वामी स्वयं से बड़ा हो सकता है। खुद पर नियंत्रण सबसे महान अधिपत्य है। यह बात किसी और की नहीं, यह बात है हमारे अपने बारे में, हमारी आत्म जागरूकता, आत्मनियंत्रण, आचरण और हमारी जीवन गाथा की। जो इन सभी पर विजय पा लेता है, वह संपूर्ण संसार पर विजय पाने की शक्ति रखता है।